सर्दी, खांसी, बुखार से तंग हो तो ये घरेलू नुस्खा है बेस्ट सोल्यूशन। इसके लिए हमें चाहिए तुलसी, अदरक, काली मिर्च, लौंग और गुड़। अब इस पेस्ट को गरम कढ़ाई में डालकर सूखा होने तक पका लो। ये पेस्ट इतना सूखा बनाओ कि ज्यादा दिन चले और खांसी जुकाम में तुरंत आराम भी दे। रेडी है हमारा होममेड इलाज। आप भी ट्राई करना और मुझे बताना कैसा लगा।